हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। और लॉकडाउन की वजह से मैं कहीं घूमने तो नहीं जा रहा, लेकिन आपको सोचा कि आपके लिए घर बैठे बैठे एक अच्छी सी वीडियो बनाऊं। तो आज की वीडियो दिल्ली मेट्रो के ऊपर बनी हुई है। ये पूरी वीडियो ड्रोन की हेल्प से शूट हुई है, क्योंकि आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। और इस वीडियो में मैं आपको दिल्ली मेट्रो के जो मेन बड़े बड़े स्टेशन हैं उनको मैं दिखाऊँगा कि दिल्ली के मेट्रो स्टेशन कैसे ऊपर से दिखते हैं, कैसी इनकी स्ट्रक्चर है, कैसी इनकी मैन्युफैक्चरिंग की गई है, ये सारी चीज़ें। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो मिलते हैं वीडियो के एंड में। तो आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और मिलते हैं फिर ऐसी एक और अच्छी सी वीडियो के साथ अगले वीडियो में।